Hello everyone and welcome back to Legal Notes. Hope you all are doing great. So first and the foremost thing is a huge thank you for your support. Really thank you for your support. You're supporting me really well. And the second thing I want to say, as I'm not able to provide you with all of your topics that you're requesting me, so I thought of posting the notes of those topics on a blog, and I'll be posting them soon, and I'll give the link in the description box of the coming videos in which I'll announce that I have started writing those topics. So I hope you'll support me there too. And for today's video, we are continuing with the war related topics, and today is the topic of contraband. So basically, what is contraband? Contraband are those goods which are prohibited to be sold to or to be transported to the enemy state by the belligerent state. Okay, contraband are the goods which are prohibited to be sold or transported to the enemy state. And that prohibition is by the belligerent state. Wo goods jo ki enemy state ko war ke time par nahi pahunchaye jane chahiye. Aur wo prohibition kisne lagayi hai? Belligerent state ne. Now the definition is goods that are prohibited to be transported to the enemy state during war by belligerent state. Samajh gaye itna? Now is kinds of goods. Okay, Declaration of London 1909 mein goods ko, contraband goods ko, teen types mein divide kiya gaya tha. Contraband goods. First are the absolute contraband, second conditional contraband, and third type of goods are the non-contraband goods. Okay, we are talking about now absolute contraband. Absolute contraband kaun se hote hain? Absolute contraband are those goods which are exclusively used for war. Jo sirf war ke liye use kiye jaye, jo war mein help karenge enemy state ko, un goods ko absolute contraband bola gaya hai. Aur un goods mein kaun se goods aate hain? Arms ho gaye, ammunition ho gaye, weapons और मिलिट्री स्टोर्स हो गए, नेवल स्टोर्स हो गए. ये सारी चीज़ें जो कि एक कंट्री को ड्यूरिंग वॉर बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं वो वॉर लड़ने के लिए, वो होते हैं एब्सोल्यूट कॉन्ट्राबैंड गुड्स. नाउ अंडर द डिक्लेरेशन ऑफ लंदन 1909 टू आर्टिकल्स, दैट आर आर्टिकल 22 एंड आर्टिकल 23. दीज आर्टिकल्स have provided two types of absolute contraband goods. Two type ke absolute contraband goods ko inhone bataya hai. Article 22 is like, under article 22, 11 groups are there for absolute contraband. 11 groups hain article 22 ke under, jinko aur un groups mein wo contrabands hain jinko bina special declaration ke hamesha एक एब्सोल्यूट कॉन्ट्राबैंड की तरह ट्रीट किया जाना चाहिए. विदाउट एनी स्पेशल डिक्लेरेशन दे आर ऑलवेज एंड दे मस्ट बी ऑलवेज ट्रीटेड एज एक्चुअल सॉरी एब्सोल्यूट कॉन्ट्राबैंड गुड्स. नाउ आर्टिकल 23, अंडर आर्टिकल 23 ऑल्दो देर आर नो ग्रुप्स डिवाइडेड, बट अपार्ट फ्रॉम दोज 11 ग्रुप्स डिस्क्राइब्ड अंडर आर्टिकल 22, these goods under article 23 are also absolute goods, but they should only be treated as absolute goods when the belligerent state declares them or notifies about them that these goods are absolute in nature. Okay, article 23 mein wo goods bataye gaye hain jo ki article 22 ke 11 group se to alag hain, पर फिर भी उन्हें एब्सोल्यूट कॉन्ट्राबैंड की तरह ट्रीट किया जाता है. और कब ट्रीट किया जाता है एब्सोल्यूट कॉन्ट्राबैंड की तरह? जब बलिजरेंट स्टेट डिक्लेयर कर दे या फिर नोटिफाई कर दे कि ये गुड्स भी
एब्सोल्यूट कॉन्ट्राबैंड में काउंट किए जाएंगे. ओके, नाउ कम्स द कंडीशनल कॉन्ट्राबैंड. दूसरा टाइप का कॉन्ट्राबैंड है कंडीशनल कॉन्ट्राबैंड. कंडीशनल कॉन्ट्राबैंड देखिए नाम से समझ में आ रहा है, कंडीशनल. व्हेन द टाइप ऑफ द गुड डिपेंड्स ऑन द कंडीशन. गुड का टाइप कंडीशन के ऊपर बेस्ड होगा कि वो कॉन्ट्राबैंड है या नहीं है. कुछ कंडीशंस हैं जैसे कि अगर हम कोल की बात करें, कोयला जो है, गोल्ड की बात करें, सिल्वर की बात करें, फूड फ्यूल. ये देखिए वैसे अगर वॉर के टाइम पे देखा जाए तो भी ये कंट्री को हेल्प करते हैं, पर पीस के टाइम में भी ये कंट्री के लिए ज़रूरी होते हैं. इसलिए दीज गुड्स आर प्लेस्ड अंडर कंडीशनल कॉन्ट्राबैंड. ससेप्टेबल ऑफ द यूज़ इन वॉर और फॉर पीसफुल पर्पज़. इनका कुछ पक्का नहीं है कि ये वॉर के लिए यूज़ किए जाएँ या पीसफुल पर्पज़ के लिए. तो ये गुड्स, इन गुड्स को एज एब्सोल्यूट कॉन्ट्राबैंड या फिर एज कंडीशनल कॉन्ट्राबैंड डिसाइड करना बेलिजरेंट स्टेट के ऊपर है. थर्ड आर द नॉन कॉन्ट्राबैंड गुड्स. वो गुड्स जो कि कॉन्ट्राबैंड नहीं है और दे कैन बी ट्रांसपोर्टेड और सोल्ड टू द एनिमी स्टेट. दीज गुड्स आर नॉट ससेप्टेबल ऑफ वॉर लाइक यूज एट ऑल और बिकॉज ऑफ ऑन द ग्राउंड ऑफ ह्यूमैनिटी. इन गुड्स को कॉन्ट्राबैंड या तो बिल्कुल ही नहीं माना जाता या फिर ह्यूमैनिटी के ग्राउंड्स पे, ह्यूमैनिटी के बेसिस पे भी इनको एज अ कॉन्ट्राबैंड ट्रीट नहीं किया जाता. इनको फ्री गुड्स भी कहते हैं. एंड फ्री गुड्स लाइक सोप, पेंट एंड कलर्स एंड अदर फैंसी गुड्स, डेकोरेटिव आइटम्स, ऑल दीज थिंग्स आर नॉन कॉन्ट्राबैंड. नाउ हियर कम्स द थिंग. ऑल्दो डिक्लेरेशन ऑफ लंडन 1909 मेड specific provisions and distinctions of these goods, but as it was not ratified, so the countries were not bound to follow it or bound by its distinctions. But after experiences of World War One and World War Two, the difference between absolute and conditional contraband has disappeared. Because see, जब तक कोई चीज़ रेटिफाइड नहीं है, जब तक कोई चीज़ पारित नहीं की गई है, तब तक उसको कैसे कोई बाउंड हो जाएगा उसको मानने के लिए. हज़ारों रूल्स बनते हैं जो कि रेटिफाइड नहीं होते हैं, उनको कौन मानता है? कुछ लोग, बट सभी तो बाउंड तो नहीं होते उसे फॉलो करने के लिए. तो यही सेम कंडीशन थी डिक्लेरेशन ऑफ लंडन 1909 की. इन डिस्टिंक्शंस की इनको रेटिफाई नहीं किया गया था, इसलिए हर कोई इन्हें फॉलो करने के लिए बाउंड नहीं था. और कंडीशन बिगड़ गई और ज़्यादा वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू के बाद, क्योंकि इन वॉर्स में एब्सोल्यूट और कंडीशनल कॉन्ट्राबैंड के बीच में कोई डिफरेंस दिया ही नहीं गया, इसलिए बिल्कुल ही डिफरेंस वो ख़त्म हो गया. नाउ इज डेस्टिनेशन. डेस्टिनेशन क्या हो, कोई गुड मान लीजिए वैसे तो न्यूट्रल स्टेट को भेजा जा रहा है, पर उसकी फाइनल डेस्टिनेशन अगर एनिमी स्टेट तक की है तभी उसको कॉन्ट्राबैंड ट्रीट किया जाएगा. तो डेस्टिनेशन में उसकी फाइनल डेस्टिनेशन क्या है वो हम पढ़ेंगे. वट एवर मे बी द नेचर ऑफ द गुड्स, गुड्स का चाहे कोई भी नेचर हो, नॉट डीम्ड एज कॉन्ट्राबैंड अनलेस डेस्टिन फॉर द यूज़ ऑफ एनिमी स्टेट. जब तक वो गुड या वो थिंग एनिमी स्टेट तक के लिए ना पहुंचाई जा रही हो तब तक उसे कॉन्ट्राबैंड नहीं डिक्लेयर किया जा सकता. Until and unless that good is destined for the enemy state, it cannot be put under the contraband. Now, Article 30 and Article 31 of Declaration of London says, Article 30 says, shall be deemed to hostile destination if being sent either to enemy territory or territory occupied by enemy or its armed forces. कोई भी चीज़ तब तक एनिमी स्टेट तक पहुंचाए जाने के लिए नहीं मानी जानी चाहिए जब तक कि वो या तो एनिमी टेरिटरी को डिस्टेंड ना हो या फिर उस एनिमी ने कोई अगर और कोई टेरिटरी
ऑक्यूपाई की गई है की हुई है उस तक डेस्टिनड ना हो, या फिर उसकी आर्म्ड फोर्सेस ने अगर कोई टेरिटरी ऑक्यूपाई की गई है तब वहाँ तक डेस्टिनड ना हो. लाइक टेक एन एग्जांपल ऑफ इंडिया. इंडिया की टेरिटरी है जो सारे स्टेट्स विद इन द लैंड टेरिटरी ऑफ इंडिया. अगर कोई वॉर में इंडिया एनिमी स्टेट है इस तक अगर कोई गुड पहुंचाया जा रहा है तो वो कॉन्ट्राबैंड होगा, अगर वो कॉन्ट्राबैंड की कैटेगरी में है, वेपन्स वगैरह हैं. सेकेंड थिंग, टेरिटरी ऑक्यूपाइड. अब जैसे जो आइलैंड्स हैं अंडमान एंड निकोबार, और ये जो आइलैंड्स ऑक्यूपाई किए हैं इंडिया ने, अगर इन तक कोई ऐसा कॉन्ट्राबैंड गुड पहुँचाया जा रहा है तो वो भी डेस्टिनड होगा एनिमी टेरिटरी को, एनिमी स्टेट को. अगर हमारी आर्म्ड फोर्सेस ने किसी आइलैंड पे कब्जा कर लिया है तो भी वो डेस्टिनड होगा एनिमी स्टेट को. आर्टिकल 31 नाउ सेज सच हॉस्टाइल डेस्टिनेशन वॉज डीम्ड प्रूव्ड. हाउ टू प्रूव दैट द डेस्टिनेशन, द फाइनल डेस्टिनेशन इज द एनिमी स्टेट. हाउ टू प्रूव इट? फर्स्ट, व्हेन गुड्स कंसाइन टू एनिमी पोर्ट्स और इज आर्म्ड फोर्सेज, जब जो गुड्स आ रहे हैं वो गुड्स या तो सीधा सीधा एनिमी पोर्ट्स को कंसाइंड हो या फिर हमारी आर्म्ड फोर्सेस को कंसाइंड हो. सेकेंड थिंग, व्हेन वेसल वॉज टू कॉल और टच एट एनिमी पोर्ट्स और टू मीट एनिमी फोर्सेज बिफोर रीचिंग द न्यूट्रल पार्ट ऑफ कंसाइनमेंट. सो इफ द शिप और द वेसल इज कंसाइंड और इज डेस्टिनड टू द न्यूट्रल पोर्ट्स, बट बिफोर रीचिंग दैट न्यूट्रल पोर्ट दैट वेसल हैज़ टू मीट with the enemies or the enemy forces or touch at the enemy ports, then the goods carried in that vessel or the cargo of that vessel is or can be deemed as destined to the enemy state. Okay, is that clear? Now, doctrine of continuous voyage. Doctrine of continuous voyage kya hai? Naam se समझने की कोशिश कीजिए. कॉन्टिन्यूस वोएज, लगातार जो सफ़र चल रहा है वो. डॉक्ट्राइन ऑफ कॉन्टिन्यूस वोएज क्या है? दोज गुड्स आर ऑल्सो डीम्ड कॉन्ट्राबैंड विच आर कैरिड टू न्यूट्रल स्टेट, बट देयर अल्टीमेट डेस्टिनेशन इज द एनिमी स्टेट. उन गुड्स को भी कॉन्ट्राबैंड माना जा सकता है जो कि न्यूट्रल स्टेट तक तो जा रहे हैं पर उनकी फाइनल डेस्टिनेशन, उनकी अल्टीमेट डेस्टिनेशन क्या है? एनिमी स्टेट. अब समझिए, देयर इज़ अ वॉर गोइंग ऑन बिटवीन इंडिया एंड चाइना. इंडिया एनिमी स्टेट, चाइना को बेलिजरेंट मान लीजिए. नाउ सम गुड्स are sent from any other country to be transported to India which are contraband in nature. Contraband hai wo goods aur wo India ko transport hone hai, but kyunki China ki ships hai wahan par ya China us vessel ko capture kar sakta hai, uski wajah se un goods ko Bangladesh transport kiya jata hai. Neutral state tak transport kar diye gaye. अब वहाँ से बांग्लादेश से थ्रू रोड ट्रांसपोर्ट और थ्रू इंटरनल वाटर्स वो गुड्स अगर इंडिया तक पहुँचाए जाते हैं तो उनकी फाइनल डेस्टिनेशन क्या हुई? एनिमी स्टेट की. यही बात है. अब जो देखिए, वैसे देखा जाए तो वेसल ने बांग्लादेश तक पहुँचा दिया वो सामान, उसकी वॉयज वहीं ख़त्म हो गई, उसका सफ़र वहाँ ख़त्म हो गया. ये एक सफ़र हो गया और बांग्लादेश से इंडिया तक दूसरा सफ़र मानेंगे. बट अकॉर्डिंग टू डॉक्ट्राइन ऑफ कॉन्टिन्यूस वॉयज वो सफ़र एक ही सफ़र होगा क्योंकि फाइनल डेस्टिनेशन उस गुड की अल्टीमेट डेस्टिनेशन एनिमी स्टेट ही थी और ही रहेगी. इसलिए उन दो सफ़र को अलग अलग काउंट ना करके एक ही माना जाए और उसे कॉन्टिन्यूस वॉयज बोला जाएगा. Okay, now in such case the goods are firstly sent to one neutral state from
other neutral state, and then from there the goods are sent to the enemy state. The voyage in such case is counted as one only, or say voyage is considered continuous. Now is the most famous case of this is the Kim. Case of the Kim. Kim was a vessel and it was carrying cargoes which were contraband in nature, which were sent from New York to Copenhagen. Copenhagen was a neutral port. These cargoes were seized by the British naval forces or the Britain army by saying that the ultimate destination was not Copenhagen but Germany. The goods are ultimately to be sent to Germany. The prize court also said that the bona fide place for the voyage was not Copenhagen. Copenhagen iska final destination nahi tha. Aur cargoes jo hain wo unke raaste par the, Germany pahunchne ke raaste par the jab unhein capture kiya gaya. Isliye the Kim was captured and the cargoes were seized. Bahut chota sa case hai but it's important. Now, consequences of carriage of contraband. Agar contraband carry kiya ja raha hai, to uske consequences kya honge? Kahan capture kiya jayega use? Consequences hume pata hai, vessel aur cargo dono ko seize ya capture kar lete hain. Agar to, first thing, open sea ya belligerent ki khud ki territory mein, wo vessel ko capture kiya gaya hai, to belligerent use seize kar lega. Second thing, अगर न्यूट्रल टेरिटरी के वाटर्स में कैप्चर किया गया है तो अगर उसे सीज किया तो वो क्या होगा, वॉयलेशन ऑफ न्यूट्रलिटी. द बेलिजरेंट ओनली हैज द राइट टू कैप्चर और सीज द वेसल और कार्गो इन इट्स ओन टेरिटोरियल वाटर्स और इन एन ओपन सी, नॉट इन द वाटर्स ऑफ द न्यूट्रल टेरिटरी. सेकेंड थिंग, the right of the belligerent state is not absolute to capture the vessel or seize the cargo. It's not absolute. It is decided by the prize courts of that country. And prize courts kya hote hain? Prize courts wo court hote hain jo ki war ke time par specially jo sea ya vessels capture kiye jate hain open sea mein ya belligerent ki territory mein, उन वेसल्स के केसेस के लिए स्पेशली प्राइज कोर्ट्स बनाए जाते हैं ड्यूरिंग वॉर टाइम. और प्राइज कोर्ट इनका नाम क्यों है, प्राइज जो चीज़ें कैप्चर की जाती हैं, जो कार्गो सील किए जाते हैं, सीज किए जाते हैं, उनको क्या कहते हैं, प्राइज. दैट्स वाई द नेम प्राइज कोर्ट इज गिवन टू दीज कोर्ट्स. So this was all for today's video. I hope you like it, and if you do, please turn that thumbs blue and comment down below and tell me how do you like the video. Also, you can request me any topic you want to. And I got a request for the Contempt of Courts Act, and next video will surely be on that topic only. And also, so subscribe to this channel. Please consider subscribing to this channel and share it with your friends and classmates and spread the knowledge. Okay, thank you. Bye bye. Have a nice day.